ये देखो दोस्तों, ये है हल्क मास्क। वाओ, दिस इज हल्क मास्क। उसके बाद मेरे पास बम्बलबी मास्क भी है। ये देखो, ये है बम्बलबी मास्क। यस, और ये देखो मिलिट्री कॉम्बैट फोर्स फिगर। दिस इज मिलिट्री कॉम्बैट फोर्स फिगर है ये। और ये देखो पीछे, ये देखो वॉकी टॉकी, ये इमरजेंसी इक्विपमेंट है। और ये देखो इधर नाइफ है। और साइड में देखो, साइड में गन है। और सामने देखो ये बुलेट रखने के लिए है। और ये देखो ग्रेनेड है। ओ भाई, बहुत ही शानदार मिलिट्री कॉम्बैट फोर्स फिगर है ये। उसके बाद देखो दोस्तों, ये है आयरन मैन मास्क। दिस इज जबरदस्त आयरन मैन मास्क है। वाओ, और ये देखो शॉटगन भी है मेरे पास। ओए होए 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 होए, शानदार शॉटगन। ये देखो जबरदस्त शॉटगन है ये। और उसके बाद स्नाइपर राइफल। ये देखो, ये है स्नाइपर राइफल। और छोटा सा स्पाइडरमैन फिगर भी है। ये देखो, ये है छोटा वाला स्पाइडरमैन फिगर। और मेरे पास ये देखो भाई, 7 गोल खाने वाला ब्राजील मास्क है ये। ये देखो भाई, 7 गोल खाया जर्मनी के साथ। चलो चलो चलो। और उसके बाद मेरे पास और एक बम्बलबी मास्क है। ये देखो, ये है जबरदस्त बम्बलबी मास्क। और स्कार भी है। ये देखो टूटा हुआ स्कार। और ये है स्पाइडरमैन गन। दिस इज स्पाइडरमैन गन। बहुत ही जबरदस्त और डेंजरस किस्म का स्पाइडरमैन गन है ये। और उसके बाद एक्वामैन फिगर भी है मेरे पास दोस्तों। ये देखो, ये है एक्वामैन फिगर। फिर ये है स्कार। ओए भाई, शानदार गन है ये। देखो क्या जबरदस्त गन है। यस, उसके बाद 3D लाइटिंग गन भी है मेरे पास। और KRS-01 शॉटगन है ये। दिस इज KRS-01 शॉटगन। वाह, बहुत ही शानदार किस्म का शॉटगन है ये। फिर मेरे पास और एक मशीन गन भी है। ये देखो सुपर पावर मशीन गन है। डम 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 डम। और ये देखो पिस्तौल है मेरे पास दोस्तों। बहुत ही शानदार पिस्तौल है ये। और ये देखो अल्टीमास ट्रांसफॉर्मर गन। ये देखो अल्टीमास ट्रांसफॉर्मर गन है ये। तो दोस्तों, बाय बाय।